कि इनको स्पाइन बिल्कुल टेढ़ी है, स्कोलोसिस की प्रॉब्लम है। इनको जो है चलने में झुक के चलते हो आगे, ठीक है। तो कितने साल से दिक्कत है ये आपको? ये 9 महीना से दिक्कत था। 9 महीने से दिक्कत है। क्या आपने एक्सरसाइज नहीं करी? जी नहीं, मैं कोई देखिए, मैं एक चीज बता दूं, अगर बॉडी में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो उसी दिन से एक्सरसाइज करना शुरू कर दिए। आजकल के दौर क्या है कि जब हमें कोई प्रॉब्लम लगती है तो हम डॉक्टर को ढूंढते हैं, तो उसकी जगह आप अपने लाइफस्टाइल चेंज करिए और अपनी एक्सरसाइज करना शुरू करिए। उनके डॉक्टर्स को पीछे मत भागिए, डॉक्टर के पीछे तो दुनिया भाग रही है। लाइफस्टाइल चेंज करिए, खाना टाइम पर खाइए, एक्सरसाइज टाइम पर करिए। जब भी आपको प्रॉब्लम, वो प्रॉब्लम हैंड टू हैंड आपकी खत्म हो जाएगी अगर आप ये करना शुरू कर देंगे। आप क्या करते हैं कि अगर कमर में भी दर्द आ गया तो डॉक्टर के पास भागे, हल्का सा भी हो गया। तो इसके लिए अगर आप एक्सरसाइज या मसाज अगर कर लेंगे, अगर अच्छा खाना खा लेंगे, तो बॉडी के अंदर खुद खुद इम्यूनिटी होती है जो ठीक करने के लिए। आप डॉक्टर्स के पीछे ना भागें प्लीज, अपना लाइफस्टाइल चेंज करिए। लाइफस्टाइल चेंज करेंगे तो आपकी बॉडी अपने आप ही चेंज होना शुरू हो जाएगी।